Hello everyone, I welcome you to SRCC Children's Hospital and today we have with us Dr. Anand Chandaliya, our consultant pediatrician, and we will talk about common cold and cough. Hello sir, so in our topic of repeated cough and cold, बच्चों में बार बार सर्दी खांसी क्यों होता है? डॉक्टर निशा, पहले तो ये समझना ज़रूरी होता है कि सर्दी खांसी किस चीज़ को बोलते हैं। नाक से पानी बहना और खांसी आने को हम नॉर्मली सर्दी खांसी बोलते हैं और इसका यूजुअल कारण होता है वायरल इन्फेक्शन की वजह से। जब बच्चा जन्म लेता है तो वो इस दुनिया में अपनी माँ की प्रतिकार शक्ति कोख से लेके आता है और ये प्रतिकार शक्ति उसके साथ 9 महीने की उम्र तक रहती है। उसके पश्चात माँ के द्वारा मिली हुई प्रतिकार शक्ति कम हो जाती है और उसे अपनी प्रतिकार शक्ति डेवलप करनी पड़ती है। आम तौर से बच्चे पहले 2-3 साल घर पे ही रहते हैं तो उन्हें बाहर के वातावरण से ज़्यादा अनुभव मिलता नहीं है, तो यूजुअली ये बच्चे बीमार नहीं पड़ते हैं। अगर घर में और बच्चे हैं या ये बच्चा प्ले स्कूल या स्कूल जल्दी जाने लगता है या क्रेश में जाने लगता है तो इसका अनुभव बाहर के कीटाणु से होने लगता है, बाहर के लोगों से और उनके इन्फेक्शन से होने लगता है। तो ये जो प्रक्रिया अपनी प्रतिकार शक्ति बढ़ने की शुरू करता है वो सर्दी खांसी से ही शुरू करता है। तो हमारे में ऐसा कहा जाता है कि जब तक बच्चा 10 साल का होगा तो करीब 100 बार तो बीमार पड़ेगा, तो ये तो होने ही वाली बात है। सर, ये बच्चों में जो बार बार सर्दी खांसी होती है, क्या ये मतलब है कि उनमें इम्यूनिटी कम है? डॉक्टर निशा, ये सवाल हर माँ बाप पूछता है और उनके मन में यही तकलीफ़ होती है कि मेरा बच्चे में कुछ कमी है, इसकी वजह से वो घड़ी घड़ी बीमार पड़ता है। पर जैसे मैंने आपको समझाया, ये उसका प्रैक्टिस का समय है, ये अपनी प्रतिकार शक्ति बिल्ड कर रहे हैं। तो कैसे मालूम पड़ता है कि बच्चे की प्रतिकार शक्ति पर परिणाम पड़ा है या प्रतिकार शक्ति अच्छी नहीं है? तो मैं उदाहरण देके समझाता हूँ। समझो मैं रोड पे खड़ा हूँ और कोई मुझे ज़ोर से आके धक्का देता है। अगर मैं कमज़ोर हूँ तो मैं धीरे धीरे उठूँगा, अगर मैं तंदुरुस्त हूँ तो मैं तुरंत खड़ा हो जाऊँगा। जितनी बार धक्का लगेगा मैं गिरूँगा ज़रूर, पर तुरंत उठ जाऊँगा। तो अगर आपको ये जानना है कि आपके बच्चे की प्रतिकार शक्ति में कोई कमी है तो ये देखना है बीमार तो पड़ता है पर कितने समय में ठीक हो जाता है। अगर वो तुरंत ठीक हो जाता है और ठीक होने के बाद अगली बार बीमार पड़ने तक एकदम अच्छी तरह से खेलता है, खाता है, पीता है, तो आपको चिंता करने की बात ही नहीं है। दूसरी चीज़, जब आप अपने बाल रोग तज्ञ के पास जाएं या पीडियाट्रिशियन के पास जाएं, ये ज़रूर इंश्योर करें कि वो आपके बच्चे का ग्रोथ चार्टिंग करते हैं। जब आप देखते हैं कि आपके बच्चे की लंबाई और वज़न ठीक से बढ़ रहे हैं तो आप संतुष्ट ही रहेंगे, क्योंकि बीमार बच्चा जिसकी प्रतिकार शक्ति नहीं है वो बढ़ नहीं सकता। तो अगर आप देख रहे हैं कि बीमार पड़ने के बाद और ठीक होने के अगली बार बीमार पड़ने तक वो बीच में ठीक रहता है और वो बढ़ रहा है, तो उसकी प्रतिकार शक्ति तो बहुत बढ़िया है। रही बात ये बार बार बीमार पड़ने की, ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। क्या नहीं आप चाहेंगे कि आपका बच्चा परीक्षा के पहले 3-4 बार रिवाइज़ करके जाए? उसी तरह से वो रिवाइज़ कर रहा है और अपनी प्रतिकार शक्ति बढ़ा रहा है, तो इसको देख के आपको खुश होना है, चिंता कभी नहीं करनी है। सर, अकॉर्डिंग टू यू, अब एट व्हाट स्टेज आप मानोगे कि सर्दी खांसी अब सीरियस है? जैसे मैंने आपको बोला, सर्दी खांसी यूजुअली वायरल इन्फेक्शन होते हैं और आमतौर से ये अपने आप ठीक ही हो जाते हैं, पर कई बार थोड़े बच्चों को प्रॉब्लम हो जाती है। उनको कैसे पहचानना वो मैं आपको समझाता हूँ। तो अगर सर्दी खांसी के साथ बुखार आता है, बुखार में तो बच्चे थोड़े अस्वस्थ हो ही जाते हैं, पर बुखार कम होने के बावजूद अगर वो सुस्त हैं, वो नॉर्मल खेल नहीं रहे हैं, ठीक से बातचीत नहीं कर रहे हैं, तो वो एक लक्षण है कि भाई अब आपको बच्चे के डॉक्टर को दिखाना है। सर्दी खांसी ठीक होने लगी और फिर तेज़ बुखार आने लगा बीच में, ये दूसरा लक्षण है कि प्रॉब्लम कुछ कॉम्प्लिकेट हो गई है और तुरंत बच्चे के डॉक्टर को दिखाना है। सादी सर्दी खांसी में बच्चे को सांस लेने में कभी तकलीफ़ नहीं होती, पर अगर सांस लेने में उसको तकलीफ़ होने लगे तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना है। उसका चेहरा या उसके हाथ पैर आपको नीले लगने लगे तो आपको तुरंत लेके जाना है। और मैं तो सबसे महत्वपूर्ण ये बात मानता हूँ
कि अगर माँ को लग रहा है कि मेरा बच्चा ठीक नहीं है तो दिखाना ज़रूरी है। सर, ये रिपीटेड कॉफ कोल्ड्स के लिए यूजुअली कौन सी दवाइयाँ दी जाती है, एंड अगर इनको प्रिवेंट करना रहा तो घर में क्या पेरेंट्स क्या कर सकते हैं? तो सर्दी खांसी जैसे हमने बात की पहले, ये वायरल इन्फेक्शन होते हैं और वायरल इन्फेक्शंस के लिए आमतौर से कोई कीटाणुरोधक दवा काम नहीं करती, और बच्चा नॉर्मल हेल्दी हो तो वो अपनी ही प्रतिकार शक्ति से बीमारी ठीक कर लेता है। हमारे में एक कहावत है कि अगर आप सर्दी खांसी का डॉक्टर के पास इलाज करो तो 7 दिन लगते हैं और मत करो तो 1 हफ्ते में ठीक हो जाता है। उसी तरह से हमें माँ बाप को ये समझाना है कि सर्दी खांसी दिखती बड़ी त्रासदायक है पर इसको मैनेज करना काफ़ी आसान है। तो इसमें 3 समस्याएं क्या क्या होती हैं। एक तो नाक बंद हो जाती है बच्चे की, या नाक में सेक्रीशंस बहुत होते हैं। एक दूसरा उसको खांसी होती है और तीसरा बुखार आता है। तो जो नाक बंद हो जाती है उसके लिए नेज़ल एस्पिरेटर से आप वो सक आउट कर सकते हैं। सर्दी की दवा देना आमतौर से उपयोगी नहीं होता, वो करीब 20 या 30% बच्चों में ही असर करती है। रही बात खांसी की, तो अगर खांसी बहुत ही तकलीफ़दायक है तो उसके लिए दवा दे सकते हैं, पर आमतौर से ये 7 से 10 दिन रहती ही है। बुखार के लिए, बुखार एक्चुअली बच्चे की प्रतिकार शक्ति का अंग होता है और जहाँ तक हो सके बुखार को मैनेज करना चाहिए, कंट्रोल में रखना चाहिए, पर दबा के नहीं रखना चाहिए। तो एक तो सीधी बात है कि बुखार के लिए जो स्ट्रॉन्ग दवाएं यूज़ करते हैं वो नहीं यूज़ करना चाहिए, सादा पैरासीटामोल यूज़ करना चाहिए। और अगर बच्चे को बुखार की वजह से तकलीफ़ हो रही है, ग्लानि हो रही है, तब वो दवा देनी है। पानी बहुत देना है और बच्चे को लूज़ कंफर्टेबल कपड़े पहनाने हैं और उसे बहुत सारे लिक्विड्स दे के मैनेज करना है। आमतौर से ये बच्चे खाना नहीं खाते हैं और वो थोड़े समय के लिए रहता है, जैसे बीमारी ठीक होने लगती है वो कैचअप कर लेते हैं। ये आप बच्चे के ग्रोथ चार्ट में भी देख सकते हो। तो यही रही बात सर्दी खांसी की दवाओं के लिए। जैसे मैंने बताया था कि जब कॉम्प्लिकेट हो जाता है, जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, तब कीटाणुरोधक देनी पड़ती हैं और वो उसके लिए आपका बाल रोग तज्ञ आपको दवा देगा। बच्चों को स्कूल बहुत जल्दी भेजा जा रहा है। मुझे तो ये भी सुनने में आया है कि वो अभिमन्यु की स्टोरी सुन के गर्भवती स्त्री भी क्लासेस में जाती है ताकि उसके बच्चे को उसका असर पड़े। ये हमें रोकना है। अगर आप बच्चे को दूसरे बच्चों के साथ एक्सपोज करोगे जल्दी तो वो बार बार बीमार पड़ेंगे। मुझे तो लगता है कि जो हमारी पुरानी पद्धति थी, जब हम 5-7 साल में बच्चों को स्कूल भेजते थे, वही सबसे उचित था। 5-7 साल तक उनको डॉक्टर की देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी। पर समझो आपको भेजना पड़ा, क्रेश भेजना पड़ा, आप काम करते हो, तो थोड़ी बातों का ध्यान रखना है। अगर आपका बच्चा बीमार है तो उसे वहाँ भेजो मत, ताकि वो दूसरों को इन्फेक्शन ना दे। भले वो थोड़ा स्कूल मिस कर ले, पर उसका कुछ भविष्य में कुछ होने वाला नहीं है उसकी वजह से बुरा। तो अगर बच्चा बीमार है उसको स्कूल नहीं भेजना। खाने से पहले और अपना नाक के आँख में उंगली डालने से पहले उन्हें हाथ धोने को सिखाओ। इतना आप संभाल लोगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पर सर्दी खांसी तो बार बार होने वाली है, वो कभी रोक नहीं सकते, कम कर सकते। Thank you, Dr. Chandelier, for your insight on repeated cough and cold. And if for the parents who have any doubts or for more information, you could contact our pediatricians at our hospital.